फ्रेंड्स, दिस इज लकी फ्रॉम maxp.com। फ्रेंड्स, क्या आपके Samsung Galaxy A52s 5G की फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल डैमेज हो गई है? Worried of higher repair cost of your smartphone? Don't worry, you can now buy high quality replacement fingerprint sensor flex cable for your original Samsung Galaxy A52s 5G at a very affordable price from maxp.com and can fix your phone yourself at home or get it repaired by any professional very easily। जी हाँ दोस्तों, आप हमारी वेबसाइट maxp.com से अपने Samsung Galaxy A52s 5G की नई फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल खरीद के आप बहुत ही कम दामों में अपने फोन को सही कर सकते हैं। दिस फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल इज अ 100% genuine quality product which works similar to your original product with a perfect fit for Samsung Galaxy A52s 5G। इस फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल को पहले हमारी क्वालिटी टीम द्वारा चेक और इंस्पेक्ट किया जाता है और क्वालिटी एश्योर होने के बाद ये फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल आपको भेजी जाती है। साथ ही साथ Samsung Galaxy A52s 5G की फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लेक्स केबल मैक्सपी ट्रस्ट रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ आती है, जिससे आप श्योर हो सकते हैं कि प्रोडक्ट खरीदने के बाद आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, maxp.com पर ऑर्डर करना बहुत ही इजी और सिंपल है। हमारी वेबसाइट maxp.com पर अपने प्रोडक्ट को सर्च करें और प्रोडक्ट पेज पर जाकर बाय नाउ पर क्लिक करें। अपना नाम, मोबाइल एड्रेस फिल करें और ऑर्डर पर क्लिक करें। ऑर्डर क्लिक करने के बाद आप हमारे सुपर सिक्योर पेमेंट पेज पर आ जाएंगे, जहां आप ऑलमोस्ट हर तरह से पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि यूपीआई, नेट बैंकिंग, क्रेडिट और डेबिट कार्ड्स, वॉलेट्स एक्सेट्रा। Once your payment is done and your order is processed, it will be safely packed and dispatched within 1 or 2 days। और हाँ गाइज, शिपिंग बिल्कुल फ्री है, so you just have to pay for the product and nothing else। आपके ऑर्डर की सारी अपडेट्स और ट्रैकिंग डिटेल्स रेगुलरली आपको आपके ईमेल और फोन पर भेजी जाएगी, जिससे आप अपने ऑर्डर का स्टेटस जान सकते हैं। maxp.com पिछले 6 सालों में अपने हजारों हैप्पी कस्टमर्स को फोन पार्ट्स डिलीवर कर चुका है और ये गिनती डेली बढ़ रही है। सो वेट मत करिए, अभी ऑर्डर करें और चल रहे स्पेशल कैशबैक एंड हैवी डिस्काउंट्स का फायदा उठा के अपने फोन में लगवाएं बेहतर क्वालिटी पार्ट्स, वो भी कम दामों में।